क्या तुमने कभी नोटिस किया है, जैसे ही तुम अंधेरे से बाहर सनलाइट में जाते हो अचानक चीख क्यों आ जाती है, लेकिन सनलाइट का तुम्हारे नाक से क्या लेना देना। जब ब्राइट लाइट अचानक तुम्हारे आंखों पर पड़ता है तो आंखों से कनेक्टेड ट्राइजेमिनल नर्व एक्टिव हो जाता है। और इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि ये नर्व सिस्टम नाक के सेंसेशन से भी कनेक्टेड है। तो कुछ लोगों में ब्रेन का ये सिग्नल इतना क्लोजली ओवरलैप होता है कि ब्राइट लाइट का सिग्नल स्नीज रिफ्लेक्स को ट्रिगर कर देता है। मतलब सनलाइट तुम्हारे नाक में धूल नहीं डाल रही, तुम्हारा नर्व सिस्टम ही गलत कनेक्शन बना रहा है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, ये सबको नहीं होता, कुछ लोग नेचुरली इस रिफ्लेक्स के लिए जेनेटिकली बने होते हैं।